क्या आपने कभी सोचा हमें छींक आती क्यों है और यदि हम छींक को रोक दे तो क्या होगा? तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी फैक्ट वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए बने रहिए आप इस सफर में। आपने देखा ही होगा जब हमारे नाक या गले में धूल के कण या कोई बैक्टीरिया जैसे चीज जो हानिकारक होती है उसे बाहर निकालने के लिए तेजी से हवा शरीर के अंदर से बाहर की ओर नाक से निकलती है, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में छींक कहते हैं। यदि हम छींक को रोक देते हैं तो हवा के दबाव से कान के पर्दे, ब्लड वेसल्स, डायफ्राम या गले में छेद हो सकता है। इसलिए हमें छींक को नहीं रोकना चाहिए।